अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम आरफा है। मैं व्लॉग बनाती हूँ। तो जैसा कि आप सबको पता है, हम लोग हैम्पर को बांटने निकले। तो सबसे पहले हम लोग आप ही के घर चले गए। आप ही मम्मी और अब्बू के साथ टोटो पकड़ा, वहाँ पे पहुँच गए। हमारा स्वागत हुआ कोल्ड ड्रिंक पी करके। और जीजू भाई हम लोग का मेहमान नवाजी में लग गए। हम लोग बैठ के गपशप कर ही रहे थे कि अचानक से बहुत तेज़ हवा चलने लगा और तेज़ बारिश की आवाज़ आने लगी। तो हम लोग जल्दी से बालकनी निकले और देखा कितना तेज़ बारिश शुरू हो गई। मैं तो बारिश को एंजॉय करने लगी और उसमें भीग भी गई। फिर हम लोग जैसे तैसे फिर वहाँ से निकले, अपने हैम्पर को थोड़ा सा कवर किया और हम लोग अपने कैब में बैठ गए। और हैम्पर हम लोग का थोड़ा सा हैम्पर हो गया क्योंकि वो कागज़ का शीट से हम लोग लिखा के लगाए थे। फिर हम लोग पहुँच गए मामू के घर इन लोग को हैम्पर देने के लिए। वहाँ पर सबको हैम्पर काफ़ी पसंद आया। देखिए आराम हम लोग को उसमें थैंक यू कह रहा है। फिर ये अदनान से भी बड़ा उसका छाता हम लोग लेकर के निकले। अब तो बारिश रुक गया था तो इसका ज़रूरत नहीं था, बस वीडियो में आप लोग को दिखा रही हूँ। फिर हमने कैब पकड़ा और आ गए घर। और आके मैं लेट से सोई और फिर सुबह जल्दी उठ करके क्लास कराने चल गई। और स्कूटी क्लास में हम लोग क्या क्या करते हैं वो तो आपको नेक्स्ट व्लॉग में बताएंगे। चलो ओके बाय।